Good afternoon, students. Today's topic is class transmission media. Today's topic is transmission media. What is transmission media? You write down. Transmission media is the path through which communication takes place. There are two types of transmission media. First, guided media. Second, unguided media. You write down, guided media are those transmission media which uses solid media for communication. Guided media is also called wired media. Bounded media. Full stop. There are three types of guided media. First, twisted pair. Second, coaxial cable. Third, optical fiber. देखे, ये media क्या होता है? हम कहते हैं, media is the path through which communication takes place. Means media एक path है. जिसके through हम communicate कर पाते हैं. जैसे for example, अगर मैं इस time lecture दे रहा हूँ, आप तक ये lecture पहुँच रहा है. Means ये किसके through पहुँच रहा है? ये space के through पहुँच रहा है. पहुँच रहा है ना space के through. Here media is the space. Another example, अगर आपके घर में landline phone है, तो आपको phone आ जाता है. तो वो फोन किसके थ्रू आप हेलो करते हो, वो किसके थ्रू चलता है? आपके वायर के थ्रू. मींस हेयर वायर इज द मीडिया. मीडिया मींस द पाथ जिसके थ्रू हमारी इंफॉर्मेशन चलती है. फॉर अनदर एग्जांपल, जैसे आपके घर में टीवी होता है, केबल टीवी है, आपको जो सिग्नल्स आ जाते हैं, आपको जो चैनल्स आ जाते हैं, वो किसके थ्रू आ जाते हैं? इसी वायर के थ्रू, केबल के थ्रू. हेयर केबल इज ए मीडिया. Means simply, media is nothing but is the path through which communication takes, means through which information is transmitted or receiving. जिसके through हम इस message को receive करें या transmit करें. ये जो media है, इसके दो types हैं. One is called as a guided media, another is called as a unguided media. Guided media हम उस media को कहते हैं जहाँ पे हम wires का use करते हैं, जैसे for example, आपके घर में landline phone है, तो landline phone को एक wire होती है ना connected, landline जो होता है उसको एक wire connected होती है, that is called as a guided media. Another media is called as a unguided. Unguided means जहाँ पे हम wire का use नहीं करते हैं, जैसे space, जैसे आप mobile पे किसी के साथ बात करते हो, ये जो आप hello है, ये किसके through चलता है? Space के through. Here space is a
media, that media is called as an unguided media. Guided media, हम उस media को कहते हैं जहाँ पे हम wires का use करते हैं. ठीक है ना, यहाँ तक कोई doubt तो नहीं है? ये जो guided media है, आपके syllabus के हिसाब से इसके 3 types हैं, that is twisted pair, coaxial cable and optical fiber, जो आपके syllabus में है. Twisted pair, coaxial cable and optical fiber. ये जो guided media, इसका एक और नाम है wired media. क्या नाम है इसका? Wired means हम wires का use करते हैं. या इसका एक और नाम भी है, that is called the bounded medium, B-O-U-N-D-E-D, bounded medium, means जो ये signal चलते हैं, ये signal चलते हैं through wires और ये wire से बाहर नहीं निकलते हैं, that's why it is called bounded, ये bound होते हैं within this wire. ठीक है यहाँ तक? जो ये guided media है, it has 3 types, first is a twisted pair, coaxial cable and optical fiber. You write down twisted pair. It twisted pair hota kya hai? What is this twisted pair? You write down twisted pair. Write down twisted pair. Twisted pair is a guided media which consists of two copper cables या wires which consists of two copper wires which are arranged in a spiral fashion, S-P-I-R-A-L, spiral fashion. In twisted pair, both analog and digital signals, both analog and digital signals are transmitted. The data rate of the data rate of twisted pair is up to 4 Mbps. Its bandwidth is near about 3 MHz, bracket mein likho megahertz, and its repeater spacing is nearly from 2 to 4 kilometers. The advantage of twisted pair is that its cost is. सर ये तो आपने कल पढ़ाया है हमें, लिखाया है. अच्छा, जब एक्चुअली आई थॉट कि आप नहीं हो इस टाइम, तो ये नए थे, उन्होंने कल की लेक्चर नहीं दी थी, तो आई विल रिपीट. ठीक है, क्योंकि ये कंटिन्यू है थोड़ा सा मैं इसके बाद. ठीक है, अच्छा, वीडियो सब के ऑफ है ना, पुट ऑफ. देखो, अच्छा, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? ये लिखो आप. हाँ, अच्छा, the advantage of twisted pair is that its cost is less. And the disadvantage of twisted pair is that it has noise.
It has noise. There are two types of twisted pairs. First, UTP. Second is STP. UTP and STP. UTP is a unshielded twisted pair and STP is a shielded twisted pair. In STP, electromagnetic interference is less as compared to UTP. देखिए मैं ये थोड़ा सा जल्दी ये बताऊं क्योंकि हमने ऑलरेडी ये पढ़ा था कल कि कुछ स्टूडेंट्स नहीं थे दैट्स व्हाई आई रिपीट दिस पोर्शन. देखो इसमें क्या है जो ट्विस्टेड पेयर होता है ट्विस्टेड पेयर में क्या होते हैं टू वायर जैसे हमने कल बताया था टू वायर्स होते हैं इनको ट्विस्टिंग की जाती है इनको ट्विस्टिंग की जाती है लाइक दिस कल भी मैंने आपको बताया था वो इस तरह से होता है एक वायर होती है यहाँ से ट्विस्टिंग होती है ठीक है ना. ट्विस्टिंग से क्या फायदा आता था मैंने कल भी आपको बताया व्हाट वाज द रीजन वी आर डूइंग ट्विस्टिंग. ट्विस्टिंग से हमारा क्रॉस टॉक कम हो जाता है. क्या हो जाता है क्रॉस टॉक ठीक है यहाँ तक. तो इसमें इसमें ये फायदा है कि ट्विस्टिंग की वजह से हमारा क्रॉस टॉक कम होता है. क्रॉस टॉक मैंने कल बताया ये क्रॉस टॉक होता क्या है. इसका एडवांटेज ट्विस्टेड पेयर की यह है कि इसका कॉस्ट हमें कम होता है. कॉस्ट इसका ज्यादा नहीं होता है लेकिन डिसएडवांटेज ये है कि इसमें नॉइज जनरेट होती है इसी क्रॉस टॉक की वजह से ठीक है यहाँ तक. इसमें जैसे मैंने कल भी कहा था इसमें दोनों सिग्नल चलती है एनालॉग भी चलता है डिजिटल. एनालॉग सिग्नल क्या होती है वो भी मैंने आपको बताया था कल. एनालॉग वो सिग्नल होती है दैट कंटिन्यूसली चेंज विद टाइम लाइक दिस सिग्नल. एंड वॉट इज डिजिटल सिग्नल. डिजिटल सिग्नल वो सिग्नल्स होती हैं विच हैज अ पर्टिकुलर वैल्यू टू विद अ पर्टिकुलर टाइम. किसी पर्टिकुलर टाइम पे इसका पर्टिकुलर वैल्यू रहता है ठीक है ना. नाउ वी विल डिस्कस दिस. अनदर मीडिया दैट वी विल गोइंग टू डिस्कस इज द कोएक्सियल केबल. यू राइट डाउन द कोएक्सियल केबल. कोएक्सियल केबल. कोएक्सियल केबल राइट डाउन. कोएक्सियल केबल इज अ गाइडेड मीडिया. कोएक्सियल केबल इज अ गाइडेड मीडिया which consists of inner conductor, outer conductor, in between inner and outer conductor, there is an insulating material. Full stop. In coaxial cable, both analog as well as digital signals are transmitted. The data rate of coaxial cable is 500 Mbps. ब्रैकेट में लिखो megabits per second. And its bandwidth is 350 megahertz MHz. The repeater spacing in coaxial cable
is from the repeater. The repeater spacing in coaxial cable is from 1 to 10 kilometers. 1 to 10 kilometers. 1 to 10 kilometers. Coaxial cable is used in telephone network, television distribution network, LAN, etc. The advantage of coaxial cable is that it has lesser noise than twisted pair, and its bandwidth is higher than twisted pair. ठीक है लिखा? देखिए अब. देखिए जो आज का टॉपिक है हमारा अब, that is coaxial cable. कल हमने पढ़ी थी वो twisted pair होता क्या है, उसके characteristics हमने पढ़े थे. ये coaxial cable क्या होते हैं, इसमें दो conductors होते हैं. एक होता है inner conductor, this is an inner conductor. Outside this एक hollow conductor होता है, this is an outer conductor. Here it is an inner conductor. इस inner और outer के दरमियान एक insulating material होता है. क्या होता है? Insulating material. जैसे अगर इंसुलेशन नहीं होगी तो क्या होगा, शॉर्ट होता है. जैसे फॉर एग्जांपल आपके घर में वायर एक है, अगर उसको वो जो ऊपर होती है ना वो इंसुलेशन, अगर दो वायर्स के दरमियान इंसुलेशन नहीं होगी तो क्या होता है, शॉर्ट होता है. मीन इंसुलेटिंग इंसुलेशन क्या करता है, ये प्रोटेक्ट करता है दो कंडक्टर्स को शॉर्ट होने से. ठीक है, वैसे इसमें क्या होता है, इंसुलेटिंग मटीरियल होता है इन बिटवीन इनर कंडक्टर एंड आउटर कंडक्टर. दिस इज एन इनर कंडक्टर. जैसे अभी आपने मैंने आपको डायग्राम जो आपने अभी देखी थी, इस तरह से इनर होता है, एक्सटर्नल कंडक्टर ऐसे होता है. दिस इज एन इनर कंडक्टर, ये इनर है, दिस इज एन आउटर. इसके इन दोनों के दरमियान एक इंसुलेटिंग मटेरियल होता है. ठीक है यहाँ तक. ये जो कोएक्शियल केबल होती हैं इसमें क्या होती हैं, ये इसमें दोनों सिग्नल्स हमें चलते हैं. आपने पता है इस एक तो एनालॉग सिग्नल होती है हमारे पास, दूसरी जो सिग्नल होती है दैट इज कॉल्ड एज अ डिजिटल सिग्नल. दोनों सिग्नल इसके थ्रू पास हो सकती हैं लाइक दिस. ठीक है, ये पता है एनालॉग सिग्नल क्या होते हैं. एनालॉग सिग्नल्स वो सिग्नल्स होते हैं जो कंटिन्यूसली चेंज हो विद टाइम, जो कंटिन्यूसली चेंज हो विद टाइम. कोएक्शियल केबल में क्या एडवांटेज है, इसकी जो पहली बात होती है बैंडविड्थ. क्या होती है? बैंडविड्थ कॉन्सेप्ट. जैसे मैंने कहा बैंडविड्थ मीन्स कितनी स्पेस ये इसमें है, कितनी स्पेस ले सकता है. जैसे मैंने कल भी आपको एग्जाम्पल दी थी, फॉर एग्जाम्पल हमारा ऊपर जो क्लासरूम होता है मान लो उसकी कैपेसिटी है 50, उधर 50 स्टूडेंट्स पहुंच सकते हैं. हम कहेंगे जो इसकी क्लासरूम की कैपेसिटी है दैट इज 50. हम ऐसे कह सकते हैं जो इसकी बैंडविड्थ है 50, इट मीन्स इट कैन ऑक्यूपाई 50 स्टूडेंट्स. फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास कोई हॉल होगा, नीचे हमारा कोई हॉल होगा, मान लो उसकी कैपेसिटी है 100, मीन्स 100 स्टूडेंट्स उसमें पहुंच सकते हैं. हम कहेंगे उसकी बैंडविड्थ है 100. जितनी ज्यादा बैंडविड्थ होगी उतनी ज्यादा उसकी कैपेसिटी होगी, उतना ज्यादा डेटा उसमें पहुंच सकता है. यहां तक ठीक है. ये जो कोएक्सियल केबल है इसकी जो बैंडविड्थ है वो होती है 350 मेगाहर्ट्स. लेकिन आपने कल देखी थी ट्विस्टेड पेयर, उस ट्विस्टेड पेयर की बैंडविड्थ होती है 3 मेगाहर्ट्स. मीन्स ये कितनी उससे ज्यादा है, बहुत ज्यादा. मीन्स इसमें बहुत सारा डेटा
पहुंच सकता है. मैंने कल भी कहा था जितनी ज्यादा बैंडविड्थ होती है उतनी ज्यादा स्पीड बढ़ जाती है, उतनी ज्यादा स्पीड बढ़ जाती है उतना ज्यादा उसका डेटा रेट होता है. ये जो कोएक्सियल केबल है ये कहाँ पे हम यूज करते हैं? पहला काम आपके घरों में, हमारे टेलीविजन डिस्ट्रीब्यूशन में, जैसे आपके घर में टीवी है, आपको केबल टीवी है, तो आपकी जो सिग्नल आती हैं वो किसके थ्रू आती हैं? इसी केबल के थ्रू. क्या मैं वहां पे ट्विस्टेड पेयर यूज कर सकता हूँ इंस्टेड ऑफ दैट ऑप्टिकल कोएक्सियल केबल? नहीं. क्यों नहीं कर सकता हूँ जरा बताइए. हेलो, क्यों नहीं कर सकते इंस्टेड ऑफ कोएक्सियल केबल? कैन आई यूज द ट्विस्टेड पेयर देयर? No, because in twisted pair the bandwidth is lesser. Bandwidth is near about 3 megahertz. जो हमारी signals होती हैं, maybe वो होगी 5 megahertz. क्या 5 megahertz signal पहुंच सकती हैं 3 megahertz की capacity पे? नहीं, नहीं पहुंच सकती हैं. मान लो मेरी जो signal की है, signal है वो ज्यादा space ले रहा है जितनी मुझे media की space है. क्या उसमें वो signal पहुंच सकती है? नहीं पहुंच सकती. उसके लिए हमें ऐसी स्पेस होनी चाहिए जो ये 5 megahertz सिग्नल ले सकता है. जैसे मैंने कहा कोएक्सियल केबल में 350 megahertz क्या होती है इसकी? 350 megahertz बैंड मीन स्पेस होती है 3. अगर मेरी कोई सिग्नल है, एस सिग्नल है कोई 5 megahertz सिग्नल, क्या ये इसमें पहुंच जाएगी? क्या इसमें ये पहुंच जाएगी? हेलो, इसमें ये नहीं, क्योंकि ये 350 है, मेरी 5 megahertz की सिग्नल है. लेकिन अगर मैंने यहाँ पे ये पहुँच जाएगी इसमें, ठीक है. अगर मेरे पास ट्विस्टेड पेयर है, उस ट्विस्टेड पेयर है उसकी जो मेरा ट्विस्टेड पेयर होता है उसकी जो बैंड होती है 3 megahertz होती है. कितनी होती है? 3. क्या 5 megahertz सिग्नल उसमें पहुँच जाएगी 3 में? नहीं पहुँचेगी. मतलब पहुँचेगी क्योंकि जो ट्विस्टेड पेयर होती है उसकी जो बैंडविड्थ होती है 3 megahertz. दैट्स वाई इन केबल टीवी जो हम केबल यूज़ करते हैं वहाँ पे हम ट्विस्टेड पेयर यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसकी बैंडविड्थ कम होती है. मान लो 3 megahertz की उसकी बैंडविड्थ है लेकिन मेरी सिग्नल है 5 megahertz, वो उसमें नहीं पहुँच पाएगी. इसीलिए हमने यूज़ करना पड़ता है वहाँ पे कोएक्सियल केबल, क्योंकि कोएक्सियल केबल की जो बैंडविड्थ होती है वो 350 megahertz की होती है. मीन्स इसमें बहुत सारी सिग्नल्स पहुँच सकते हैं. ये आया समझ के? नहीं, कोई डाउट तो नहीं है इस पे? हेलो, ये कोएक्सियल केबल. अच्छा, इसमें मैंने कहा इसमें जो नॉइज होती है वो कम होती है एज कम्पेयर टू दिस ट्विस्टेड पेयर. आपने देखा ट्विस्टेड पेयर में साथ साथ वो वायर्स होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस उसमें ज़्यादा होता है. इसमें क्या होता है, इसमें इंसुलेशन बहुत सारी होती है, ऊपर भी इंसुलेशन होती है, उसकी वजह से इसमें इंटरफेरेंस, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस जो लीकेज होती है, सिग्नल बाहर निकलते हैं वो कम हो जाती है. यह आया समझ? मीन्स इसकी नॉइज, याद रखोगे इसकी नॉइज कम होती है एज कम्पेयर टू द ट्विस्टेड पेयर. ये आप कहाँ पे यूज करते हैं? एक तो हम करते हैं घर में टेलीविजन डिस्ट्रीब्यूशन में, दूसरे हम यूज करते हैं टेलीफोन नेटवर्क्स में भी हम यूज कर सकते हैं, या हमारा लैन सेटअप करना है वहां पे भी हम ये यूज कर सकते हैं. डिड यू अंडरस्टैंड दिस नाउ? ठीक है, यह आया समझ? अच्छा, फिर है उसके बाद ऑप्टिकल फाइबर. क्या है ऑप्टिकल फाइबर? यू राइट डाउन ऑप्टिकल फाइबर इज ए गाइडेड मीडिया. ऑप्टिकल फाइबर इज ए गाइडेड मीडिया. Optical fiber is a guided media which consists of core, C-O-R-E, core and cladding. Core and cladding. In optical fiber, optical signals are transmitted. Optical signals are transmitted. Optical fiber works on the optical fiber works
on the principle of total internal reflection. In optical fiber, the refractive index of core is higher than cladding. Full stop. The data rate in optical fiber is 2 gbps gigabits per second, and its bandwidth is 2 GHz. ठीक है, the repeater spacing is from 10 to 100 kilometers. The advantages of optical fiber are, first, it has high capacity. Second, noise is very less, bracket mein likho no noise. Noise is very, very less. It is equivalent to no noise. And third, it has high speed. Fourth, secure form of communication. ठीक है लिखा जी सर. अच्छा ओके फिर हम